सूरज गुरूब हो चुका था। आहिस्ता आहिस्ता अंधेरा फैलने लगा। जमान अभी तक नहीं आया था। सोनिया किचन में खाना बना रही थी। अचानक उसे लगा जैसे बहुत सारे लोग सरगोशियां करते हुए किचन की तरफ बढ़ रहे हैं। उसने बाहर जाने के लिए कदम बढ़ाए। उसी लम्हे 6 लड़कियां किचन के दरवाजे के सामने पहुंच गईं। उनके रंग गहरे पीले थे और कपड़े फटे हुए, जिनमें से उनके चेहरे समेत पूरे जिस्म पर लगे हुए कट वाजे नजर आ रहे थे।